لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله العظيم. یہ عنوان نیا ہے لیکن بڑا اہم ترین عنوان ہے دوست بزرگوں. یہ عنوان جیسا ہمارے مولانا نے فرمایا, حرمت مصالحہ سے میاں بیوی میں جدائی ہو جاتی ہے تو پھر کسی بھی طرح سے کام نہیں چلتا. اس میں نہ بیوی کا قصور بیچارے کا نہ شوہر کا قصور, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہاں جدا ہو جاتی ہے. اگر تو عنوان نیا ہے, بڑا اہم ہے, اس میں دھیان سے سننا ہے. بھائی دوست بزرگ ہو, محترم علماء کرام اور قوم اور سماج کے ذمہ دار حضرات, بیان تو نہیں ہے, یہ مذاکرہ ہے اور مذاکرے میں آپ حضرات سے کچھ پوچھا جائے تو اس کا ہاں نہ میں جواب بھی دیا جائے, بات سمجھنے کی کوشش بھی کریں. میں بھی اللہ عز و جل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ حق اور سچ بات کہنے کی صحیح طرح سے بات پہنچانے کی اور سمجھانے کی مجھے توفیق عطا فرمائے. میں آپ حضرات سے ایسا کہوں کہ ایک ایسی بات کہ جس کی وجہ سے مرد پر اس کی بیوی ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے, کبھی بھی پھر اس کے لیے حلال نہ ہو, حلال ایسے بھی حلال نہ ہو, عدتیں گزار کر بھی حلال نہ ہو, ہمیشہ کے لیے بیوی حرام, ایسی غلطی, یہ کتنی خطرناک غلطی ہو سکتی ہے. ایک تو ہم طلاق جو کہتے ہیں, طلاق کی وجہ سے جدائیاں ہوتی ہے اور طلاق میں کچھ مسئلوں میں ایسا ہے کہ صرف نکاح کر لینے سے واپس بیوی حلال ہو جاتی ہے اور کچھ میں حلالے کے بعد حلال ہو سکتی ہے, لیکن وہ والا حلالہ نہیں جو ایک چلتا ہے کانٹریکٹ حلالہ, بلکہ شرعی حلالہ ایک مستقل چیز ہے جسے علماء کرام سے سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن یہ تو ایسی غلطی ہے جس میں حلالے کے بعد بھی مسئلہ حل نہیں ہونے والا, ہمیشہ کے لیے بیوی حرام, اب اس کا راستہ الگ اس کا راستہ الگ. اسلام کا ایک حکم ایسا بھی ہے لیکن عام طور سے نہ ہم نے سنا نہ سیکھا نہ سمجھا, اس لیے ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے, اور پھر دل میں اور من میں کچھ لوگوں کو سوال بھی پیدا ہوتا ہوگا کہ پھر ایسا اسلام اور ایسا خطرناک قانون ایسا اسلام میں کیوں دیا گیا ہے. ویسے تو اسلام آسان دین ہے, آسان مذہب ہے, پھر ایسے خطرناک قانون کیوں بنائے گئے. کسی کے من میں دل دماغ میں ایسا سوال ہوتا ہو, اس لیے پہلے میں کچھ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ زنا گناہ ہے کہ نہیں ہے. ارے زنا, بدکاری جس کو کہتے ہیں, ویبیچار کہتے ہیں, یہ گناہ ہے کہ نہیں؟ بالکل ہے, اور بڑا گناہ ہے, کبیرہ گناہوں میں سے ہے. جب ہم سب اس کو گناہ سمجھتے ہیں, شریعت نے بھی اس کو گناہ مانا ہے, تو پھر زنا سے بچانے کے لیے, زنا سے لوگوں کو دور رکھنے کے لیے اسلام نے اور شریعت نے دور رکھنے کے لیے کچھ چیزیں اور منع کر دی کہ زنا تک پہنچنے ہی نہ پائے. قرآن نے الگ کر دیا, ولا تقربوا الزنا, کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ, زنا نہ کرو ایسا نہیں, زنا کے قریب بھی نہ جاؤ. اور اس کے لیے پھر بد نظری کو منع کر دیا گیا, گناہ بتایا گیا کہ پرائی عورت کو دیکھنا ہی گناہ ہے,
क्योंकि देखना सिर्फ देखना नहीं होता, आगे चलकर मामला जिना तक पहुंच सकता है, इसलिए पहले से ही पराई औरत को देखना मना। फिर पराई औरतों का पराए मर्दों के साथ सफर करना मना, कि बगैर महरम के सफर ना करें, ये इसलिए मना है कि आगे चलकर जिना तक बात पहुंच सकती है। इसी तरह से फरमाया गया कि एक कमरे में या तन्हा जगह में मर्द और औरत दोनों अकेले ना रहे, पराई मर्द और पराई औरत किसी जगह अकेले ना रहे। ये सब सेफ्टी प्लान और ये सब एक्शन शरीयत ने क्यों रखे है कि लोग जिना तक ना पहुंचे, जो बहुत बड़ा गुनाह है। ऐसे ही ये तो जिना पराई औरतों के साथ की बात है, लेकिन कोई अपनी सगी औरतों के साथ जिना करे, अपनी बेटी के साथ जिना करे, अपनी माँ के साथ जिना करे, इसको दुनिया में कोई है जो सही समझे? पूरी दुनिया के हर हर फर्द, हर मजहब के लोग उसे बुरा समझते हैं। एक तो पराई औरतों के साथ जिना करना, उसको भी सब बुरा समझते हैं। कुछ हो गया अकल के मारे जो पराई औरतों के साथ जिना को सही कह ले, लेकिन अपनी बेटी के साथ, अपनी माँ के साथ, अपनी सास के साथ, अपनी सौतेली माँ के साथ, इनके साथ बदकारी और जिनाकारी, इसको कोई सही नहीं समझता। ये बहुत बड़ा गुनाह है, जिना से भी आगे ये बड़ा वाला जिना है। और फिर दूसरी तरफ देखो तो बेटी से पर्दा नहीं है, बेटी बेटी है, माँ से पर्दा नहीं है, इनके साथ में रहना है। तो एक तरफ साथ में रहना है और उनके साथ जिना, उनके साथ गुनाह हो जाए, किसी शहवत के मारे से बेटी के साथ जिना कर ले, कोई जिसकी शहवत उसकी अकल पर भी खाली आ गई और उसने अपनी माँ के साथ जिना, अपनी माँ के साथ मुंह काला कर दिया। रहना साथ में है और इस तरफ देखो तो गुनाह बहुत बड़ा हुआ है, इसलिए शरीयत ने बहुत दूर से रोक लगाई है, बहुत दूर से रोक लगाई है कि अगर इस तरह से बेटी के साथ टच भी हो गया शहवत के साथ, तुम्हारी बीवी तुम पर हमेशा के लिए हराम। तुमने अपनी बेटी को शहवत के साथ सिर्फ टच किया है, बेटी को तो पता भी नहीं है कि बाप ने शहवत के साथ टच किया है, बाप के अंदर शहवत है बेटी में नहीं है, और टच हो गया उसके बदन को, बीच में कपड़ा नहीं है, ऐसी कुछ शर्तें हैं, तो फिर हमेशा के लिए तेरी बीवी तुझ पर हराम। इतनी दूर से रोक लगा दी ताकि कोई ख्याल में भी ना लाए, कोई सोच में भी ना लाए, कितनी भी शहवत का मारा हो सोच में ना लाए कि अपनी बेटी पर निगाह खराब करे, अपनी बीवी पर निगाह खराब करे, अपने बेटे की बीवी अपनी बहू पर निगाह खराब करे, ऐसा कोई सोच में भी ना लाए। इसलिए शरीयत ने दूर से रोक लगा कर कह दिया कि अगर बहू पर गलत हाथ पड़ा तुम्हारा, बेटी पर गलत हाथ पड़ा, माँ पर गलत हाथ पड़ा, तो सुन लो, समझ लो, तुम्हारी बीवी तुम पर हमेशा के लिए हराम, जो कभी भी हलाल नहीं हो सकती। ऐसा दूर से रोक लगाकर शरीयत ने हुक्म दिया है। अब आप लोग समझ रहे होंगे कि भाई शरीयत का ये कानून और शरीयत का ये हुक्म जुल्म नहीं है, बल्कि ये तो बड़ा सेफ्टी प्लान है। जैसे दुनियावी चीजों में हम देखते हैं खतरा होता है तो डेंजर, खतरा, अटेंशन, ऐसी चीजें लिख देते हैं। कभी आपने देखा होगा कि गाड़ियां चल रही है कि अपना साधन 10 फुट दूर रखो, अपना वाहन 20 फुट दूर रखो। कभी तो जो करंट है वो अंदर है, उसके ऊपर बॉक्स चढ़ा हुआ है, उसके बाद फिर कुछ और चीज है और उसके आसपास कोई बाउंड्री बनी हुई और बाउंड्री के बाहर लिखा हुआ है कि डेंजर जोन, यहाँ इतने लेवल का, इतने वॉट का करंट जा रहा है। तो ये सब सेफ्टी प्लान हम दुनिया में देखते हैं, तो यही चीजें शरीयत ने रखी हुई है कि कोई इतनी खतरनाक बुराई तक पहुंचने ना पावे, इसलिए शरीयत ने यह हुक्म रखा है। अब दूसरे नंबर पर यह हुक्म है क्या और हमेशा के लिए आदमी की बीवी उस पर हराम ना हो जाए, इसलिए हमें क्या एहतियात बरतनी है, क्या काळजी रखनी है, क्या सेफ्टी प्लान हमें अपनाने हैं अपनी घरेलू जिंदगी में। याद रखे, अपने घर घर की औरतों को भी जाकर इसको समझाए, अपनी घर की औरतों को सबसे पहले समझाए कि शरीयत में ऐसे मसले भी है, और इनको समझाकर जो काळजी बताई जाए वो काळजिया और जो एहतियात बताई जाए वो एहतियात अपनी औरतों को भी समझाए। वरना ऐसा ना हो कि हमेशा के लिए बीवी हराम है या पता भी नहीं है,
मियाँ बीवी को आपस में बतानी है, बीवी हराम हो चुकी है और पूरी जिंदगी गुनाहगारी में और बदकारे में गुजर रही, एक तरफ उसे पता ही नहीं है और एक तरफ रोजाना की बदकारियां हैं। तो इसलिए इसमें जो जो सेफ्टी प्लान या कागजी बताई जाए उसको ध्यान में रखकर, उसको सही समझकर, अगर समझने में कुछ कमी रह जाए तो उसको उलमाए किराम से, मुफ्तियाने किराम से समझकर अपने घरों में इन कागजियों को बरता जाए तो कागजिया और वो एहतियात आपको बतलाए जा रहा है। अभी सबसे पहली बात तो आप ये करें कि अपने जो छोटे बच्चे हैं, आपके जो छोटे बच्चे हैं जो आपके साथ सोते हैं, माँ बाप के साथ छोटा बच्चा छोटी बच्ची सोते हैं, जब ये 5 साल या उसके आसपास हो जाए अलग सुलाना शुरू कर दे। 5 साल से, इसलिए कि फौरन जो बच्चा पैदाइश से आपके साथ सो रहा है वो फौरन अलग सोने का आदि नहीं बनेगा। 5 साल से सुलाना शुरू करेंगे तो 6-7 साल तक में वो अलग सोता हो जाएगा। अलग सुलाना शुरू करें, अपने बिस्तर पर न सुलाए, इसलिए कि अपने बिस्तर पर सुलाने में हो सकता है कि रात गए आँख खुली और मियाँ की अंदर अपनी ख्वाहिश अपनी ज़रूरत पूरी करने की तलब पैदा हुई और उसने अपनी बीवी को जगाने के लिए अपनी बीवी पर हाथ लगाया और करीब में सोने वाली 10-12 साल की बेटी जो साथ में सो रही है और पता नहीं उस पर हाथ लगा और शहवत के साथ लग गया, बेटी तो नींद में है और इसका शहवत के साथ बीवी समझकर भूल से अपनी बेटी पर लगा है और बेटी के उस हिस्से पर लगा है जहां कपड़ा नहीं है बदन का, हाथ पकड़ लिया, जाने अनजाने में बीवी हमेशा के लिए हराम हो जाए। तो इसलिए अपने बेटों अपनी बेटी अपने बच्चियों को 5 साल के हो जाए अपनी औलाद अलग सुलाना शुरू करे, और अलग में भी फिर 2 बच्चे हैं तो दोनों बच्चों को अलग अलग सुलाए, 2 बच्चों को भी साथ में ना सुलाए, कभी 2 लड़के जो है ना साथ में सुला दो, दोनों भाई भाई तो है ऐसा ना करें, अलग अलग सुलाए, भाई बहन है उनको भी अलग सुलाने की आदत बनाए, लड़के जो है लड़के हैं उन्हें उल्टा ना सोने दें, रात में अगर वो उल्टा हो गया तो सीधा कर दे, लड़कियां जो है उनको सीधी ना सोने दें, लड़की है तो उनको सीधा ना सोने दें, उनको राइट साइड या लेफ्ट साइड कर दे। ये सब एहतियात है जो हमें अपनी घरेलू जिंदगियों में बरतनी है, वरना इसकी वजह से घर के अंदर ऐसी गलतियां जन्म लेगी कि इन गलतियों को पूर्ण करने का कोई रास्ता नहीं है। दूसरी बात, दूसरी काळजी, घर में सबके सोने की जगह मुतैया हो। आपके घर में बड़ी फैमिली एक साथ रहती होती है, सास है, बहू है, कभी बहनें हैं, माँ है, किसी घर में सौतेली माँ है, इन सब, तो घर में सोने की जगह सबकी मुतैन होनी चाहिए, सबकी सोने की जगह मुतैन। कहीं ऐसा ना हो कि शोहर गलती में अपने बिस्तर पर जाऊँ, उसकी बेटी उसकी बीवी सोती थी रोजाना, वो ये समझ करके मेरी बीवी सोई हुई है ओढ़ कर, ये समझ कर वहाँ पहुँचा और भूल से उस दिन वहाँ उसकी बेटी सो गई थी, उसकी सास सो गई थी। तो इसलिए सबके सोने की जगह घर में मुतैन कर ले, जगह कम है, मेहमान आ गए, ऐसी कोई चीज है तो हंगामी तौर पर, टेम्पररी तौर पर कि भाई मियाँ बीवी यहाँ इस तरह से सोएंगे, ऐसा निज़ाम बना लें कि भूल से भी ऐसी गलती तक नौबत ना पहुँचे, घर में ऐसा निज़ाम बनाए। फिर जो बहुएं अपने अपने खुसर की अपने ससरा की खिदमत करती है, करना चाहिए, अपने ससरा की खिदमत करना चाहिए लेकिन बदनी खिदमत ना करवाए। जो खुसर है जो ससरा है अपने बेटे की बीवी से बदन की खिदमत ना कराए कि मेरे पैर दबाओ सर दबाओ, वो सामने से भी कहे कि लाओ अब्बा जी तुम्हारे पैर दबा दूँ सर दबा दूँ, तुम्हें बुखार है तुम्हारे सर पर पट्टियाँ रख दूँ, ऐसी सब खिदमत करना चाहे उससे रोक दे। ये खिदमत करवानी अपने बेटों से कराए, अपनी बीवी से कराए, अपनी बेटियों से कराए, लेकिन बहू से यह खिदमत ना करवाए। इसी तरह से औरतों को भी समझाए कि औरतें अपने खुसर की इस तरह से खिदमत ना करें, बाकी खिदमत कर। अगर तुम्हारा शोहर औरतों को ये समझाए कि तुम्हारा शोहर तुम्हें हुक्म करे, तुम्हारा शोहर तुम्हें हुक्म करे कि तुझे मेरे अब्बा के पैर दबाने हैं, तो यह हुक्म न माने, इस हुक्म के न मानने पर उस पर कोई गुनाह नहीं होगा। बदनी खिदमत अपने खुसर की ना कराए, इसलिए कि शैतान हरेक के साथ लगा हुआ है,
हर एक के अंदर नफ्स है, हर एक के अंदर फितरी तौर पर ख्वाहिश रखी हुई है। जाने अनजाने में कभी हो सकता है कि बीवी के अंदर शहवत का मादा आया और उसने अपने खुसर का पैर शहवत के साथ दबा दिया, खुसर को पता नहीं है, यहाँ हुरमत का रिश्ता लग जाएगा, बेटे पर बीवी हमेशा के लिए आराम हो जाएगी। इसी तरह से बीवी को पता नहीं हो, बेचारी लड़की और बेटी समझकर अपने खुसर की खिदमत कर रही है और शैतान ने खुसर के दिल में शहवत का मादा डाल रखा है और फिर उसकी वजह से उसके दिल में शहवत आ गई है और शहवत के साथ दोनों का बगैर कपड़े के टच जो हुआ है ये खतरनाक साबित हो सकता है। तो इसलिए अपने घरों में इस चीज़ के भी ख्याल रखवाएं। इसी तरह से अगर किसी जगह सौतेली माँ और सौतेली औलाद वाली चीज़ है कि एक माँ का इंतकाल हो गया था, बाप ने दूसरी शादी करके दूसरी माँ लाया है, ऐसे घरों में जहाँ सौतेले औलाद और सौतेले माँ बाप वाला रिश्ता है वहाँ पर सौतेले बेटे अपनी सौतेली माँ की बदन की खिदमत ना करें, दूसरी खिदमत करें, बदन की खिदमत सौतेली माँ की ना करें, ये एहतियात हमें करनी है। फिर इसी तरह से एक और बात, टू व्हीलर पर जब जाते हैं, टू व्हीलर पर कहीं जाने के लिए तो आमतौर से आप देखो हमारी धरती पे क्या बनी हुई है, शोहर जो है घर का मर्द है वो आगे सवारी कर रहा है और लड़की है 10-12 साल के बीच में बिठा रखी है और माँ है पीछे बैठी हुई। अब सवारी वैसे भी सीट दो बंदों की है, उसमें 3 या 4 बिठाए हुए हैं तो इनका बदन के बहुत सारे हिस्से एक दूसरे से टच हो रहे हैं, जाने अनजाने में शहवत पैदा हो गई और मसला खराब हो सकता है। तो इसलिए अच्छी तो चीज़ यही है कि जो दो की सवारी उस पर दो ही बैठे, 3 को क्यों बैठाए, मर्दों को भी नहीं बैठना चाहिए। जो मर्द 3-3 बैठकर जाते हैं इनकी शर्मगाहों के हिस्से एक दूसरे से टच होते हैं, ये मर्दों के लिए भी सही नहीं है। तो फिर औरतों को तो खास इसका ख्याल रखना चाहिए कि जब बेटी या कुछ औरतें हैं तो इन तरह से इन्हें टू व्हीलर पर बिठाते वक्त भी ख्याल रखें। अगर मजबूरी है, आपको जाना है, बेटी भी साथ में है और माँ भी है और शौहर भी है तो फिर तरतीब ऐसी बनाए कि शौहर आगे बैठ गया है तो उसकी बीवी बीच में बैठे, बेटी को अकेले में बैठाए, चाहे जिसको जो कहना है कहे और जो समझना है समय। हमें अपने घर का मसला, हमें अपनी बीवी हमेशा के लिए हराम ना हो जाए इसका ख्याल रखना है। इसी तरह से लड़का है, लड़का बैठा हुआ है तो लड़के का भी मसला हो सकता है उसकी माँ के साथ उसका टच शहवत के साथ हो जाए, तो इसलिए इसमें भी इसी तरह से। फिर फोर व्हील में बड़ी गाड़ी में बैठ कर जा रहा है, 4 की गाड़ी में 6 को और 7 को रखा हुआ है और जा रहा है तो उस वक्त मर्द औरतें सब मिले मिले बैठे हुए हैं तो उस वक्त बैठने की धरती वैसी बनाए कि किसी का शहवत के साथ एक दूसरे के साथ टच ना हो जाए। इसलिए कि लंबा सफ़र है, 2-3 घंटे का बैठे हैं, अब जो औरत भी मजबूर है कि हिलने की जगह नहीं है, पास में बैठा हुआ भी मजबूर है हिलने की जगह नहीं है और शहवत के साथ टच हो गया, देखो ये इसका ये मतलब नहीं है बदगुमानी की जा रही है, ये मतलब नहीं है कि सब बिगड़े हुए लोग होते हैं और हर एक को हर वक्त शहवत ऐसा नहीं होता, लेकिन सबके साथ नफ्स और शैतान लगे हुए हैं। हो सकता है कि अभी ऐसा हो गया तो ऐसी गलती है जो दूर नहीं हो सकती, इसलिए पहले से ऐसा प्लान बनाए, सेफ्टी प्लान बनाना है हमें, बैठने की तरतीब अपनी गाड़ियों में ऐसी करें। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसके अलावा भी शायद कुछ तरतीब हो सकती है, मेरे जहन में इतनी थी जो मैंने आपको बतलाई कि इन कारजियों और इन एहतियात को अपने घरों में बरतें, अपनी ज़िंदगियों में बरतें, ऐसा ना हो कि हमेशा के लिए बीवी आराम हो जाए। 4-5 शर्तें हैं जो जब ऐसा कोई वाकया पेश आ जाए या किसी को इसका सही तौर से इल्म हासिल करना हो तो अपने उलमाए किराम से, अपने मुफ्तियाने किराम से पूछ ले कि भाई इसमें हुरमत होगी कि नहीं होगी। मेरे पास शायद कुछ दिनों पहले ही फ़ोन आया था और इससे पहले जो प्रोग्राम हमारा थरात में था, थरात के प्रोग्राम में 2-3 बंदे मुझे मिले थे, इस किस्म का कोई सवाल किया था तो मैंने उन जो शर्तें उसके हिसाब से उन्हें सवाल किया था कि भाई ऐसा हुआ था क्या हुआ था। तो ऐसा कभी हो जाए तो अपने उलमाए किराम से, लेकिन हमें पता ही नहीं होगा इससे पहले, तो पता ही नहीं था कि भाई इसमें हुरमत साबित हो सकती है, तो हम ना पूछेंगे ना सीखेंगे ना समझेंगे, पूरी ज़िंदगी हराम कारे में और गुनाहगारी में जा रही है। तो इसलिए बदगुमानी ना करें किसी के साथ, अच्छी तरह से अपने घरों में प्यार मोहब्बत के साथ रहे। बाप अपनी बेटी को प्यार दे सकता है, दे अपनी बेटी को जो प्यार देना है, अपने घरों में जो मोहब्बत है बरकरार है, लेकिन जहाँ एहतियात बरतनी है, अपनी बड़ी बेटियाँ हैं इनको अब एहतियात और डिस्टेंस रखवाए, अपनी बीवी को समझा दे कि अब लड़कियाँ बड़ी हो चुकी है तो इनका मेरे साथ थोड़ा मोहब्बत, दिल से मोहब्बत होती है,
इसमें इसमें टच और छूने की जरूरत नहीं होती। हाँ, कभी बेटी के सर पर मोहब्बत से हाथ फेर दिया, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन याद रखे कि शहवत ना आनी चाहिए। तो इस तरह से ये चीज़ें हैं जिनका हमें एहतियात करना ज़रूरी है। दूसरा टॉपिक मुझे इंटरनेट का दिया गया था, लेकिन मैं समझता हूँ उसके लिए वक्त भी बहुत ज़रूरत है, और मैं यहाँ जिम्मेदारों से और उलमाए किराम से दरख्वास्त भी करता हूँ, दो चीज़ें हैं जो हमें आगे के किसी प्रोग्राम में शामिल करनी है। एक तो अभी मुफ्ती इलियास साहब ने मुझे इसकी तरफ मुतनब्बे किया कि हम देख रहे हैं कि हमारी जो इस्लामिक हिस्ट्री है, हमारा जो इतिहास है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबा, उनके बाद ताबईन, तबे ताबईन, औलिया इज़ाम, मुहद्दिसीन और किताबों के लिखने वाले बड़े बड़े उलमा, और फिर ये मुगलिया सल्तनत और उसके पहले की जो सल्तनतें थी, ये हमारा जो इस्लामिक इतिहास है, धीरे धीरे से हम देखें कि मिटता चला जा रहा, जो किताबों में था वो बदला जा रहा है, उसके खिलाफ की बातें सामने लाई जा रही है, कभी अखबार के ज़रिए से, कभी फिल्म के ज़रिए से, कभी नाटक के ज़रिए से, किसी तरह से इतिहास बदला हुआ। यहाँ तक कि हमारे जो स्कूलों में और गवर्नमेंट के जो सिलेबस हैं, इन सिलेबस में भी हमारे इतिहास के साथ छेड़खानियाँ की जा रही है। और दूसरी तरफ हम देखेंगे, हम सब एक ही कश्ती के सवार है कि जैसे हमें तो अपनी हिस्ट्री से कोई लेना देना ही नहीं है, न पढ़ते हैं, न पढ़ाते हैं, न इसका शौक़ है, न इसके लिए ये हिस्ट्री का शौक़ बढ़े, इसके लिए न कोई प्रोग्राम, न ऐसी कोई चीज़ हो रही है। नतीजे में हमारा इतिहास बदला जा रहा है, हमें इसकी फिक्र करने की ज़रूरत है। इसलिए कि जो कौम अपने इतिहास से कट गई, ये कटी पतंग की तरह से हो जाएगी, जो कहीं पर भी जाकर बैठ जाएगी। इसलिए अपने इतिहास के साथ जुड़कर, इतिहास में से सबक हासिल करके, हमें अपने भविष्य और मुस्तकबिल को रोशन बनाना है। उसके लिए ज़रूरी है कि अपने सही इतिहास को हम बाकी रखें, सीखें, समझें, पढ़े, पढ़ाएं, इसका शौक़ और इसका रिवाज बढ़ाएं। और दूसरी बात कि ये जो इंटरनेट है, इंटरनेट में फ़ायदे और नुकसान दोनों शामिल हैं। फिर उसके साथ जुड़ी हुई चीज़ें जैसे व्हाट्सअप है, फेसबुक है, और ट्विटर, टेलीग्राम है, और ऐसे बहुत सारे जो सोशल मीडिया है, और इसके अलावा कार्टून है, गेम है, ये सब चीज़ें ऐसी है कि इसमें भी थोड़ी सी एहतियात बरती जाए तो इससे फ़ायदे हासिल किए जा सकते हैं, और ज़रा सी एहतियात चुक गए तो बहुत बड़े बड़े नुकसान, बड़े नु। सिर्फ एक रिवायत अगर सौबान रज़ी अल्लाह अन्हु की मैं आपको सुना दूँ, अगर मौका होता इंटरनेट का मजमून छेड़ने का तो तफसील से आ जाता, लेकिन सिर्फ़ एक रिवायत हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, जिसका खुलासा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल क़यामत के दिन कुछ लोग ऐसे आएंगे जो नेकियों के पहाड़ लेकर आएंगे, लेकिन उनकी वो सारी नेकियां बेकार कर दी जाएगी, ऐसा कह दिया जाएगा भाई तुम्हारी सारी नेकियां बेकार है, सब बेकार हो गई, और अब तुम इसकी वजह से जहन्नम में चले जाओ, कुछ लोग ऐसे होंगे। तो साहबा मुतफक्किर हो गए, टेंशन में आए, पूछा या रसूलल्लाह क्या है, वो कौन लोग है, उसके हाल बता दो ताकि हम उससे बचने वाले बन जाए। सुनन नसाई में मेरे ख्याल से रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये वो लोग होंगे कि जो जलवत में, जाहिर में तो गुनाहों से बचेंगे, लेकिन जब तन्हाई में उन्हें गुनाह का मौका मिलेगा, खलवत में उन्हें गुनाह का मौका मिलेगा, तो गुनाह से नहीं बचेंगे बल्कि गुनाहों में मुलव्वस हो जाएंगे। आप देख लें इंटरनेट की तबाही क्या है, जाहिर में गुनाह करने से बच रहा है बंदा, लेकिन तन्हाई में उसके पास मौजूद है, वो जो चाहे, जिस तरह का चाहे, पूरी दुनिया की बेहाई अपने पास लेकर बैठा हुआ है। तो सारी नेकियां ज़िंदगी भर की बेकार हो जाए और जहन्नम का फैसला हो जाए, ज़रा सी चूक पर यहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो इंटरनेट, कार्टून, गेम, सोशल मीडिया, ये सब ऐसी चीज़ें हैं कि इस पर मुस्तकिल प्रोग्राम होने चाहिए। हज़रत से इसके ताल्लुक से मशवरे भी चल रहे हैं, अगर हुआ तो एक प्रोग्राम हम हिम्मत नगर में भी करेंगे, सिर्फ इसी टॉपिक पर प्रोग्राम होगा, तीन चार मुफ्तियाने किराम और सवाल जवाब की नशिस्त के साथ ऐसा प्रोग्राम इंशाल्लाह बहुत करीब में करने जा रहा है। तो ऐसे आप हजरात भी इस ताल्लुक से अपने यहाँ के उलमाए किराम को और अपने यहाँ के मुफ्तियाने किराम को लेकर इस ताल्लुक से भी बेदारी लाने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला में सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। ये हुर्मत मुस्तहरत पर आज़िम तरीन मौजूद था, इसमें हमारे मुफ्ती साहब ने जो काज एहतियात फरमाई है उसमें के एहतियात ये भी करनी, हमारे घरों में जहाँ बेचारे खुशहाल नहीं है, और घर में सोने के दो रूम हैं, 11-12 साल की बच्ची चमकती है, रात को डरती है, उसको माँ बाप को अलायदा नहीं सुधारते,
अपने साथ सुलाते हैं। तो सुलाने का हमारा रिवाज कैसा है, शोहर की बरकारी इसमें एक जानब में बीवी है, एक जानब में जवान बेटी, ये तरीका गलत। अगर अल्लाह ना करे हमने अपनी दाई जानब जो बीवी थी और नींद में पता नहीं चला, हमने दाई जानब में जो बेटी सोई हुई थी उसको बीवी समझ कर चहार लगा दिया शहर के साथ बगैर हाइट के कपड़े के, जैसे मुफ्ती साहब ने फरमाया, तो पूरी जिंदगी बीवी हराम हो जाए। इससे भी एहतियात करो कि शोहर की बरकारी उसके बगल में बीवी हो और बीवी के बाद जवान बेटी।